अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ एक ऐसा असरदार कहवा जिससे आपकी खांसी एक दिन में ही ठीक हो जाएगी। इसके लिए आपको चाहिए 1 गिलास पानी। इसे आप पैन में डाल दीजिए। फिर इसमें 3 से 4 अदद लौंग डालें। इसमें 1 टुकड़ा अदरक का डालें और 1 टुकड़ा दालचीनी का डालें। इन तमाम चीज़ों को पानी में डालकर आपने 10 से 15 मिनट के लिए पकाना है कि पानी 1 कप रह जाए। फिर इसे आप गरम पीजिए और इसमें आप चाहें तो शहद डाल सकते हैं, मगर इसमें नींबू बिल्कुल भी नहीं डालना है। मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी और मेरी वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।